आपने कभी सोचा है कि वुड पैकर का भेजा फटके बाहर क्यों नहीं आ जाता? क्योंकि वो सिर्फ 1 सेकंड में 20 बार पेड़ में चोंच मार के छेद कर देता है और इतनी तेजी से मारने पर वुड पैकर पर 1400 जी फोर्स लगता है। ये इतना ज्यादा है कि एक इंसान सिर्फ 100 जी फोर्स लगने पर कुछ ही सेकंड्स में मर सकता है, लेकिन वुड पैकर 1400 जी फोर्स इस वजह से झेल लेता है क्योंकि इसके दिमाग और सर की हड्डी के बीच में एक फोम जैसा मटेरियल होता है जो कि एक पिलो यानी कि तकिए के जैसा काम करता है और सारी एनर्जी एब्सॉर्ब करके दिमाग के चीथड़े बिखरने से बचा लेता है।